क्या कर रहे हैं अनुज भाई? इसमें कहाँ का माल लोड किया है गाड़ी में? भाई इसमें बेंगलोर का रूट का कर दिया भाई। अच्छा अच्छा हैदराबाद का माल डाल दिया, फुल अच्छा, लोड अच्छा। कर दी। रात में 12 बजे फ्री हो यहाँ। अच्छा अच्छा। खाना वाना हो गया क्या? खाना वाना अभी नहीं हुआ भाई। भाई की गाड़ी थी तो फिर क्या है कि पूरा दिन से लगे हुए थे। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ। वीरू भाई की गाड़ी है क्या ये? हाँ वीरू भाई की गाड़ी है। जिस भाई को बेंगलोर रूट पे भाई गाड़ियाँ चलती है, हमारे भाई के पास 10 गाड़ियाँ हैं। अच्छा अच्छा। सभी मल्टी है, सिंगल भी है? मल्टी एक्सल है भाई, मैक्स मल्टी एक्सल। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ। चलो मेहनती बढ़िया। बालक है यार। हाँ मेहनती बालक के साथ में मेहनत करने में मजा आओ यार। हाँ हाँ, बिल्कुल हाँ। बिल्कुल। अच्छी चलो बात है। खाना वाना खा ले भाई। ओके ओके ओके। गुड।